सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको 3 स्पीड का क्रैंक के साइड आ जाने का है। फिर जो एक कैप आपका साइकिल में लगा रहेगा तो आप ये कैप इस तरह से निकाल दीजिए और फिर जो अंदर का ये बोल्ट लगा है 14 नंबर को, उसको आपको खोलना पड़ेगा सबसे पहले। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इस तरह का ले लेने का बॉक्स पाना 14 नंबर का, या तो फिर आप टी भी ले सकते हैं। आप टी ले लीजिए, बॉक्स पाना ले लीजिए, तो एकदम आपका बेस्ट रहेगा। तो आप इस तरह से खोलने का, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा खुल गया है। इसके अंदर एक बोल्ट रहता है 14 नंबर का, उसको आपको पहले खोलना पड़ेगा, तब आपका क्रैंक खुलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बोल्ट खुल गया। और फिर जैसे कि आप देख सकते हैं ये क्रैंक रिमूवल टूल है। इसका भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा मैं, और इसको किस तरह से यूज़ करना वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं थ्रेड बना हुआ है यहाँ पे, और इसके अंदर भी थ्रेड बना हुआ है। तो बस ये थ्रेड में आपको इसको टाइट करने का सबसे पहले। जैसे कि आप देख सकते हैं ये अंदर चला गया मेरा। इसको आपको पूरा फुल टाइट करने का है, जितना हो सके उतना। ये अंदर ये जो थ्रेड आपका दिख रहा है इसके अंदर का आधे से ज़्यादा आपको डाल देना है। फिर आपको ये पिछला वाला भी टाइट करने का इस तरह से, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। इस तरह से ये क्रैंक रिमूवल टूल आता है। तो आपको इसको भी फुल टाइट देने का। जब तक ये टाइट हो जाएगा एकदम फुल, फिर आपको और टाइट करने का इसको। आपको ये 16 नंबर का पाना ले लेने का है। 16 नंबर पाना की मदद से आपको इसको और टाइट करने का है। आप टाइट करते रहेंगे तो आपका क्रैंक आराम से निकल आएगा। बहुत ही अच्छा टूल रहता है ये, एकदम इजी तरीके से आपका क्रैंक को निकाल देगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा बाहर आ गया। आप देख सकते हैं कि क्रैंक मेरा बाहर आ गया है एकदम इसी तरीके से। अभी मैं वो वाला भी निकाल के आपको बताता हूँ, लेफ़्ट साइड का भी क्रैंक निकाल के आगे आपको बताता हूँ। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं लेफ़्ट साइड वाला भी आपको खोल के दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले इस कैप को अपने को निकाल लेने के, फिर आपको 14 नंबर को बोल्ट को भी निकाल लेने का इस तरह से। अगर आपका बाई चांस बोल्ट नहीं भी खुलेगा ना, तो आप थोड़ा WD-40 मारिए यहाँ पे ये साइड में और ऑयलिंग कीजिए, तो आपका फिर खुल जाएगा। बस थोड़ा सा आगे आप बढ़ा के फिर इस तरह से आपको इसके अंदर डालने का है। बस ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि थ्रेड आपका क्रॉस बिल्कुल ना जाए। एकदम आराम से एक एक थ्रेड आप मिलाइएगा। अगर आपका एकदम इसी तरीके से अंदर गया तो इसका मतलब आपका एकदम परफेक्ट तरीके से थ्रेड बैठ गया। अगर हल्का सा भी जाम जाएगा तो मतलब आपका थ्रेड क्रॉस गया है। जब थ्रेड क्रॉस गया है तो फिर आपको दिक्कत हो सकता है। बहुत ध्यान से इसको डालिएगा। अगर आपका अलॉय क्रैंक रहेगा ना तो और भी ध्यान से डालिएगा, बिल्कुल भी एकदम नहीं तो अगर आपका थोड़ा सा भी क्रॉस गया तो आपका अंदर का थ्रेड का ख़राब कर देगा। अगर थ्रेड ख़राब हो गया तो बॉटम तो आपको खुलेगा नहीं और क्रैंक भी ख़राब हो जाएगा। अंदर का आप टाइट कर दीजिएगा, फिर बाहर के इस तरह से टाइट कीजिएगा तो आपका ये वाला भी क्रैंक खुल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम इसी तरीके से ये क्रैंक मेरा खुल गया। चलो तो फिर अब इसको इस बेयरिंग को किस तरह से खुलेगा भी आपको मैं बता देता हूँ। बॉटम ब्रैकेट टूल इसको बोलते हैं। तो आपको इस तरह से इसमें लगाने के, जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा। और आपको इस तरह से 25 नंबर का रिम पाना ले लेने का। जैसे कि आप देख सकते हैं ये 25 नंबर का रिम पाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं 25 नंबर का रिम पाना है और ये यहाँ पे लगेगा। इस तरह से आपको इसको खोल लेने का। और भी इसका ये टूल आता है, अगर आप ऑनलाइन चेक करेंगे तो आपको और भी अच्छा टूल मिल जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये इस तरह से निकल जाता है, बार बार बाहर रहता है। जैसे कि आप देख सकते हैं खोलने के लिए आपको इस तरह से पानी टूल की ज़रूरत पड़ेगा और इस तरह का बोल्ट की भी ज़रूरत पड़ेगा, ताकि आपको जैसे बार बार ये निकल जाता है उसको होल्ड करने के लिए इस तरह पे यहाँ पे आपको स्टील रखना पड़ेगा, तभी आपका रिम पाना लग सके। इसके लिए आपको एक सीट बोल्ट और एक
नट ले लेने का 15 नंबर का, और जो इसका एक्सेल है इसका बीच वाला, उसमें ये बोल्ट को टाइट कर देना है इस तरह से। जब आप टाइट कर देंगे ना तो ये आराम से इसमें फंस जाएगा आपका पाना। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी अब हिल नहीं रहा, तो आप आराम से इसको इस तरह से लगा के खोल सकते हैं। जैसे कि आपको मैं बताता हूँ खोल के, इस तरह से आप खोल सकते हैं, बिल्कुल भी आपका हिलेगा नहीं। तो आप ये प्रोसेस ध्यान से देखिएगा किस तरह से खोलने का, और आपका कितना भी जाम क्यों ना रहे बॉटम ब्रैकेट, इस तरह से आप खोलेंगे ना एकदम इसी तरीके से आपका खुल जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आपको 25 नंबर पाने को लगाने का है। और कभी भी ध्यान दीजिएगा, जो ये क्रैंक वाला साइड है, आपका जो ड्राइव साइड का ये है बेयरिंग, आपका जो ड्राइव साइड का बेयरिंग है वो हमेशा उल्टा खुलता है। जिस तरफ नॉर्मली टाइट होता है ये उस तरफ खुलता है। जैसे कि मैं इस तरफ खोलूँगा अभी, मैं इस तरफ से टाइट होता है ना कोई भी चीज़, मैं इस तरफ से खोलूँगा तो आप ध्यान दीजिएगा ये उल्टा खुलता है। मतलब ये जो अपना राइट का राइट में खुलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इसको मैं खोल रहा हूँ, बहुत ही जाम बता रहा है। फिर थोड़ा WD-40 में मारता हूँ। तो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं पाना लगा के बाहर ये सीट बोल्ट का नट लगा दिया हूँ ताकि बिल्कुल भी हिले ना। आपको सीट बोल्ट का नट लगाना तो एकदम परफेक्ट थ्रेड मैच करेगा आपका 14 नंबर का बोल्ट से, तो आप वो लगा के फुल टाइट कर दीजिएगा। और इसको फुल आप इस तरह से खोलिएगा तो आप जाके खुलेगा। मेरा बहुत ही जाम था, इसके लिए बहुत मुश्किल से खुला है। जैसे कि आप देख सकते हैं खुल गया है। तो 40 थोड़ा मारिएगा आप, तो आपको एकदम इसी तरीके से खुल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं। फिर ये बोल्ट आपको इस तरह से निकाल लेने का है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बोल्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ये सीट बोल्ट का बोल्ट रहता है। और ये आप थोड़ा नट लगा दीजिए ताकि आपका गैप बराबर रहे। आप ध्यान दीजिएगा इस तरफ से ये खुलेगा हमेशा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरा बॉटम ब्रैकेट कार्ट्रिज का एकदम इजी तरीके से निकल आया। आप थोड़ा देख सकते हैं इसमें प्ले आ गया है। आप अंदर का हिस्सा देख सकते हैं कितना ये रस्ट हो गया है, कितना ख़राब हो गया है। आप बॉटम ब्रैकेट का भी हाल देख सकते हैं कितना ये ख़राब हो चुका है। इसके लिए आपको बॉटम ब्रैकेट सर्विस करना बहुत ज़रूरी है। सो फ्रेंड, इसको एकदम फटाफट क्लीन करके आपको मैं बताता हूँ आगे का प्रोसेस क्या है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं बॉटम ब्रैकेट है मेरा, इसको मैं क्लीन करने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको पूरा क्लीन करना है इसको सबसे पहले। जैसे कि आप देख सकते हैं WD-40 है मेरे पास, तो इसको आप किस तरह से क्लीन करेंगे बस इजी तरीके से आप इसको थोड़ा शेक कीजिए और थोड़ा बकेट में पानी ले लीजिए। जितना भी इसमें रस्ट ओल्ड ग्रीस है ना, सब आपको क्लीन करना पड़ेगा। इस तरह थोड़ा थोड़ा आप मार देंगे ना, एकदम इसी तरीके से आपका नीट एंड क्लीन हो जाएगा। इस तरह से आपको तार ब्रश लेने का थोड़ा, इस तरह से इसको आपको इस पर मारने का, इस तरह। जितना भी आपका डस्ट रहेगा ना सब निकल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कैप निकाला है इसका। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर का ग्रीस कितना ख़राब हो चुका है। इसके अंदर WD-40 मारिएगा एकदम अच्छे तरीके से और एकदम ही क्लीन हो जाएगा आपका। WD-40 की मदद से इस बॉटम शेल को भी आपको अच्छे से साफ़ कर लेने का है फ्रेंड्स। जैसे कि आप देख सकते हैं किस तरह से मैं साफ़ कर रहा हूँ ब्रश की मदद से, ताकि बिल्कुल भी आपका ओल्ड ग्रीस डस्ट कुछ भी ना रहे, एकदम आपका एकदम स्मूथ चले। जैसे कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम नीट एंड क्लीन हो गया है। इसी तरह आपको भी नीट एंड क्लीन कर लेने का है।
बॉटम ब्रैकेट को मैं एकदम अच्छी तरह से क्लीन कर दिया हूँ फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसी तरह आपको भी क्लीन कर लेने का एकदम अच्छे से, ये शेल को भी कर लेने का एकदम अच्छे से, और बॉटम ब्रैकेट को भी और अंदर का बेयरिंग को भी ग्रीस कर देने का है, और फिर ये कैप लगा देने का है। चलो तो आपको मैं ग्रीस करके और कैप लगा के और इंस्टॉलेशन का भी आगे वीडियो बता देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मल्टीपर्पज़ ग्रीस है। आपको अच्छा वाला ग्रीस लेना है, एकदम ख़राब वाला ग्रीस नहीं लेना है जो आपका स्मूथ ना चले। इसके लिए अच्छा वाला ग्रीस लीजिए आप। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें बेयरिंग है, तो इस तरह से आपको ग्रीस कर देना है के अंदर, ताकि एकदम अच्छे तरीके से ये वर्क करे आपका। फ्रेंड्स मैं वाला कप नहीं खोला हूँ मैं बॉटम ब्रैकेट का, अगर आपको उसको खोल के भी करने है तो आप कर सकते हैं। मैं ऐसे ही कर दिया एकदम इसी तरीके था, खोल के कुछ मतलब नहीं है, इसके लिए मैं उसको नहीं खोला। आप खोल सकते हैं, अगर आपको ज़्यादा भी ख़राब हो सके तो ख़राब हो गया, जैसे कि सर्विस बहुत टाइम से आपने नहीं किया ना, तो आपको उसको भी खोल लेना चाहिए। इस तरह से आपको बॉटम ब्रैकेट के ऊपर भी ग्रीस लगा देने का है एकदम, और इसके आपको वापस से आपको इस तरह से लगा देने का है। बस थोड़ा सा आप दबा देंगे, प्रेस कर देंगे तो आराम से ये चला जाएगा आपका। जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें ग्रीस हो गया है। बॉटम शेल के अंदर भी आपको ग्रीस करना है थ्रेड के अंदर, ताकि एकदम इसी तरीके से ये आपका टाइट हो जाए वापस। तो फ्रेंड ग्रीस करने के बाद आपको बस सिंपली वापस से इसको आपका बॉटम ब्रैकेट को डाल देने का है, और इस तरह से आपको टाइट करने का। ये उल्टा टाइट होएगा, जैसे कि जिस तरह से मैं खोला था इस तरह से, तो मेरे को इस तरह से टाइट करने का। तो आप बहुत ध्यान दीजिएगा, इस तरह से आपको टाइट कर देने का है। फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं सीट बोल्ट का बोल्ट है, ये आपको ले लेने का इस तरह से खांचा वाला, और ये एक नट डाल के आपको इसके अंदर थोड़ा टाइट कर देने का, इसके सेल के अंदर, इसके एक्सल के अंदर, इसके एक्सल के अंदर अच्छे से टाइट कर देना, ताकि आपका ये टूल घूमे ना, निकले ना, बार बार निकल जाता है। तो आपको इसको थोड़ा होल्ड करने का है, और इस तरह से इसी तरीके से आपको टाइट कर देने का है। सभी टूल्स का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा फ्रेंड्स मैं, आप वहां से जाके बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको आपको फुल टाइट देना है। अगर वापस से अगर थोड़ा सा भी आपका लूज रहेगा ना, तो फिर आपका 2-3 महीने में प्ले आ जाएगा। इसके लिए आपको फुल टाइट दे देना है जितना हो सके आपसे। जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम मैं फुल टाइट दे दे रहा हूँ। बस ये एकदम मेरा फुल टाइट हो गया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना फ्री हो गया, एकदम मस्त हो गया, एकदम फ्री हो गया मेरा। अब क्रैंक को किस तरह से इंस्टॉल करना वो भी बहुत थोड़ा डिफ़िकल्ट, वो भी आपको मैं बता देता हूँ किस तरह से क्रैंक इंस्टॉल होएगा आपका। लेफ़्ट साइड वाला क्रैंक आपको ले लेने का है, और आपको लेफ़्ट साइड आ जाने का है, और लेफ़्ट साइड में इस तरह से आपको एक्सेल में इसका क्रैंक को डाल देने का है। क्रैंक लगाना थोड़ा अलग तरीके से है, आपको मैं बताऊँगा किस तरह से वाला साइड का लगेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये लग गया थोड़ा, और ये आपको बोल्ट ले लेने का है 14 नंबर का, और इस तरह से आपको वापस से इस तरह से उसके टाइट कर देने का है। और ध्यान रखिएगा कि मैं बोल्ट में थोड़ा ग्रीस लगा दें, ताकि आपको स्मूथ तरीके से एकदम अंदर चला जाए। इसके बोल्ट को आपको फुल टाइट देने का, बिल्कुल भी आपको लूज़ नहीं करने का है। अगर ज़रा सा भी आपका लूज़ रहेगा तो क्रैंक धीरे धीरे आपका लूज़ होने लगेगा, तो आप ध्यान दीजिएगा। आपको अच्छे से इसके बोल्ट को फुल टाइट दे देने का है, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। इस तरह से आपको फुल टाइट दे देने का है। सो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं कि लेफ्ट साइड का क्रैंक लगा दे। जब आप राइट साइड का क्रैंक लगाएंगे MTV का गियर वाला, तो आपको सबसे पहले गियर को इस तरह से थोड़ा पुल करके चेन को यहाँ फंसा लेने का है।
चैन को ये थोड़ा यहाँ इस जगह पर रख लेने का आपको, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। फिर आपको ये जो क्रैंक है, जैसे कि ये साइड वन साइड जा रहा है, नीचे की साइड जा डाउन साइड जा रहा है, आपको इसे वन ऊपर साइड लगाने की इसको, ताकि ये अपोजिट साइड रहे। अगर आप नीचे की तरफ लगा देंगे तो दोनों एक साइड हो जाएगा, तो आपका गलत लगेगा। तो अपोजिट साइड रहेगा तो ये आपका पैडल हो पाएगा, जैसे कि आपको मैं दिखा रहा हूँ। क्रैंक को जैसे कि आप देख सकते हैं, अब वापस से आपको बोल्ट को टाइट कर देने का। फुल बोल्ट टाइट करने से पहले आपको चैन को वापस से इसके फर्स्ट गियर पे ले लेने का आपको। बस आपका ये काम हो गया। अब सिर्फ आपको बोल्ट को टाइट करने का है। फ्रेंड्स, बोल्ट को फुल टाइट कीजिएगा, जितना हो सके उतना टाइट कर दीजिएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल भी अभी प्ले नहीं है मेरा। जो थोड़ा बहुत प्ले था वो भी चला गया मेरा। सर्विस करने के बाद ना प्ले बिल्कुल चला गया। अभी एकदम सही है, एकदम स्मूथ घूम भी रहा है, एकदम परफेक्ट तरीके से। जैसे कि आप देख सकते हैं कितना इजी तरीके से ये स्पिन कर रहा है। सो फ्रेंड, जैसे कि आपको मैं बता दिया हूँ किस तरह से बॉटम ब्रैकेट को सर्विस करने का है। आपको लास्ट में कैप भी आपको लगा देने का इस तरह। जैसे कि आप देख सकते हैं बॉटम ब्रैकेट सर्विस एकदम पूरा हो चुका है। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम रहेगा तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उसका आपको आंसर दूंगा, तो आपका बॉटम ब्रैकेट सर्विस हो जाएगा। तो अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। चलते फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।